इस YouTube चैनल वालों ने बचाई दो चिड़िया के बच्चों की जान। दरअसल ये जंगल में गए थे कुछ काम से, तभी इनको पेड़ की खोखल से कुछ आवाज आई। अपने स्मार्टफोन की मदद से खोखल में जाकर देखा तो चिड़िया के दो बच्चे थे, लेकिन अफसोस उनकी माँ वहाँ नहीं थी। एक हफ्ते बाद फिर खोखल में जाकर देखा तो पता चला कि शायद उनकी माँ उन्हें हमेशा के लिए छोड़कर चली गई और पेड़ की खोखल में गंदगी की वजह से कीड़े पड़ना शुरू हो गए थे। इसलिए उन्होंने सोचा कि बच्चों को बाहर आजाद कर देना ही बेहतर रहेगा, ताकि कीड़ों से इनको कोई नुकसान ना हो। खोखल से बाहर निकलकर उड़ाने पर ये उड़ ही नहीं रहे थे, क्योंकि शायद या तो इन्हें उड़ना नहीं आता था या फिर इनकी उम्र नहीं हुई थी। इसलिए इनको घर पर ले आए और गर्म जगह पर रखकर काफी मेहनत के बाद अपने हाथों से खाना खिलाया। लगातार 2 दिनों तक ऐसे ही चलता रहा और इनके तंदुरुस्त होने के बाद इनको जंगल में आजाद कर दिया। इस पूरे नेक काम को अंजाम दिया स्लीव की शो चैनल वालों ने। दोस्तों ऐसी ही अमेजिंग जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।